नंबर 1, तुलसी के साथ शहद हर 2 घंटे में खाएं, कफ से छुटकारा मिलेगा। नंबर 2, तेजी से खून पूरा करने के लिए 1 गिलास टमाटर का जूस रोजाना पी। नंबर 3, 1 चम्मच शुद्ध घी में हींग मिलाकर पीने से पेट दर्द में राहत मिलती है। नंबर 4, थोड़ी देर के लिए सांसें रोककर रखें, इससे हिचकी तुरंत बंद हो जाती है। नंबर 5, बिना दूध की चाय पीने से पेट दर्द ठीक होता है। नंबर 6, रोज भोजन के बाद एक लौंग खाने से एसिडिटी में आराम मिलता है। नंबर 7, गर्म दूध में हल्दी डालकर पीने से पुरानी खांसी दूर होती है। नंबर 8, गाजर खाने से पेट और फेफड़ों के कैंसर का जोखिम कम होता है। आप कभी ऐसे टिप्स सुने हो? कमेंट में जरूर बताएं।